नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल चिकित्सा तत्व विज्ञान में। दोस्तों, आज हम सर्दी खांसी का बेस्ट इलाज जानते हैं। सर्दी खांसी में आपको लेना है सोंठ का चूर्ण, जिसे शहद में मिलाकर थोड़ा थोड़ा रोज चाटें। भोजन में मूंग, बाजरा, मेथी और लहसुन का प्रयोग करें, इससे भी सर्दी मिटती है। सर्दी के कारण होने वाले सिर दर्द, छाती के दर्द और बेचैनी में सोंठ का चूर्ण पानी में डालकर गर्म करके पीड़ा वाले स्थान पर थोड़ा लेप करें। हल्दी को अंगारों पर डालकर उसकी धुनी लें। हल्दी के चूर्ण को दूध में उबालकर पीने से भी अत्यंत लाभ होता है। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो कैसे लगे? वीडियो पसंद आने पर आप उसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों को और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।